न्यूटन के कणिका सिद्धांत की अमान्यता के कारण। तो सबसे पहली बात क्यों अमान्य कर दिया गया, क्योंकि ये व्यतिकरण अगला टॉपिक है। व्यतिकरण हम अभी पढ़ेंगे, विवर्तन हमने पढ़ चुका है, ध्रुवण भी हमने पढ़ चुका है, ठीक है। तो व्यतिकरण, विवर्तन और ध्रुवण की व्याख्या नहीं कर पाए, तो न्यूटन का कणिका सिद्धांत क्यों अमान्य कर दिया गया, क्योंकि उन्होंने व्यतिकरण, विवर्तन और ध्रुवण की व्याख्या नहीं कर पाया। दूसरी बात क्या थी, न्यूटन के अनुसार ये सारा मान लीजिए सघन माध्यम है, तो यहाँ पर कण होंगे, तो सघन माध्यम में प्रकाश का वेग उन कणों का वेग अधिक होगा, ठीक है। प्रकाश जो है वो कण के रूप में, और कणों का वेग क्या होगा, अधिक होगा, क्योंकि ये घने हैं। किंतु विरल माध्यम में कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा। परंतु यहाँ पर एक फोको की विधि, मैं यहाँ लिख दे रही हूँ फोको की विधि, फोको ने प्रायोगिक तौर पर निकाला था कि सघन माध्यम में वेग न्यूनतम होता है और विरल माध्यम में अधिकतम होता है। तो फोको की जो विधि है वो सर्वमान्य है और सर्वथा सत्य है, ठीक है। तो ये क्योंकि प्रैक्टिकली प्रमाणित है, तो इस व्याख्या को न्यूटन के अनुसार सघन में अधिक होते हैं, सघन में प्रकाश का वेग अधिक होगा और विरल में कम होगा। किंतु एक्चुअल में जो उसका सही क्या है कि सघन माध्यम में न्यूनतम वेग होता है प्रकाश का और विरल माध्यम में अधिकतम वेग होता है। तो यहाँ पर भी न्यूटन की जो कणिका सिद्धांत है वो अमान्य हुआ, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या था, उन्होंने कहा कि कोई प्रकाश स्रोत है, उसमें से हमेशा कण निकल रहे हैं। इसका मतलब क्या है, प्रकाश स्रोत के द्रव्यमान में या प्रकाश स्रोत में कोई कमी आना चाहिए, क्योंकि इसमें से कोई वस्तु बाहर आ रही है, कोई कण बाहर आ रहे हैं। किंतु ऐसा नहीं हुआ। हम टॉर्च जला लें तो टॉर्च का द्रव्यमान कम हो जाता है क्या, नहीं होता, ठीक है। तो उसमें से कितने भी कण निकल जाए उसका द्रव्यमान बिल्कुल कम नहीं होता। तो यहाँ पर भी न्यूटन का कणिका सिद्धांत अमान्य रहा। अगली बात थी, प्रकाश का वेग प्रकाश के स्रोत पर निर्भर करता है, ऐसा न्यूटन ने कहा था। परंतु एक्चुअली में प्रकाश के वेग का ताप के साथ कोई संबंध ही नहीं होता, ठीक है। तो ताप के वेग पर प्रकाश का वेग निर्भर नहीं करता है। तो ये बात भी असत्य पाई गई। और पांचवा पॉइंट जो था वो अभी हमने इसके पहले देखा है कि कोई यदि सतह है, तो कोई एक सतह है, तो या तो वो प्रतिकर्षित करेगी या तो वो आकर्षित करेगी। ऐसा कभी नहीं होता कि कण आएंगे तो आकर्षित करेगी और कण जाएंगे तो प्रतिकर्षित करेगी। तो सतह तो एक सी है, पर आकर्षण और प्रतिकर्षण की क्रिया एक ही सतह में एक ही प्रकार से होगी क्या, नहीं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसकी व्याख्या भी वे अच्छी तरीके से नहीं कर पाए कि एक सतह है वो आकर्षित भी हो जाएगी और प्रतिकर्षित भी। ऐसा ही देखिए, यहाँ पर अपवर्तन की घटना है, इसमें एक सतह है, पहले उसमें आकर्षण की घटना हो रही है, फिर प्रतिकर्षण की घटना। तो ऐसा भी कभी संभव नहीं है कि कोई एक सतह है उसके ऊपर का भाग आकर्षण की घटना को संचालित करे और नीचे का भाग प्रतिकर्षण की, क्योंकि फिर नीचे से डालेंगे पार्टिकल तो यहाँ से जाएंगे और यहाँ से निकल जाएंगे। इसका मतलब क्या होगा, फिर ये आकर्षण करेगा और ये प्रतिकर्षण करेगा। तो इनकी व्याख्या भी वे नहीं कर पाए। तो न्यूटन ने इन सारे पॉइंट्स यहाँ पर मैंने लिख के रखी हूँ, न्यूटन के कणिका सिद्धांत की अमान्यता के कारण, इन सभी की व्याख्या न कर पाने के कारण न्यूटन के कणिका सिद्धांत को अमान्य माना गया। और इसके बाद हाइगन के सिद्धांत को प्राथमिकता दी गई, जो हम अगली क्लास में देखेंगे।